तो पेट खराब है यार, वॉशरूम ढूंढना पड़ेगा। हाँ यार, रात को पता नहीं खराब खाना था क्या था, खा लिया उसकी वजह से। यार इधर वॉशरूम कहीं, बाथरूम कहीं होगा किस तरफ? कल वो कोरोना बहुत हो गया ना, तो उसका मैं स्प्रे कर रहा हूँ। इस तरह सैनिटाइजर तो और निकल रहा है कोरोना यार। सैनिटाइजर कर रहा हूँ ना, आपके अंदर जितने जर्म्स है ना, कोरोना हो ये निकल के मेरे को लग जाए। कैसे तो घुस भारी लग रहा है। यार यहाँ पर वॉशरूम होगा कहीं? हैं? बाथरूम होगा यहाँ पर कहीं? बाथरूम बैठने दो यार एक। यार हंस रहे हो यार आप। यार ये देखना गंदी तो नहीं हुई? यार वो कद्दू का वो खाया था हलवा बना के ना, उसकी वजह से। जब ये प्रेशर आया होता है ना, समझ ही नहीं लगती कुछ यार, यूजलेस हो जाता हूँ, यूजलेस।
ये आप लोगों ने किया, ये मेरा वाला नहीं है। हंस रहे हो यार, गंदगी फैला रहे हो, ऊपर से हंस रहे हो। क्या मैंने तो नहीं किया यार, क्या सबूत है, क्या सबूत है मैंने किया है? देखो 2 में पता चल जाता, 3 में नहीं पता चलता। यार ये देखना, लगी तो नहीं पीछे? सही बोल रहे हो? निशान तो नहीं आ रहा मुझे। अब तो निकल गई यार। यार वॉशरूम पता होगा किस तरफ होगा भाईजान? वॉशरूम है? सामने भाईजान इधर वॉशरूम होगा? किस तरफ होगा? छोड़ा यार आगे तो। अबे भाई बैग बंधा हुआ है। ये मैं हाथ में पकड़, ऐसे पकड़ लेता हूँ ना, बंधा हुआ है। मैं इधर खड़ा हो जाता हूँ पीछे। कोरोना है, स्प्रे कर रहा हूँ यार। वॉशरूम क्यों नहीं मिल रहा? लगता है वॉशरूम खत्म हो गया। ट्रक पे चढ़ के कर लेता हूँ।